हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। अगर आप अपने फेसबुक एप्लीकेशन पे किसी की स्टोरी एंड खुद की स्टोरी पे आवाज़ नहीं आ रही, साउंड प्रॉब्लम आए तो कैसे फिक्स आउट करें। जैसे कि मैंने फेसबुक एप्लीकेशन पे अपनी स्टोरी लगाई थी, उसको मैं देख रहा हूँ तो यहाँ पर ये साउंड प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों। जैसे कि दूसरे की में ये आ रही है, चल रही है, और पर मेरे में साउंड प्रॉब्लम आ रही है, आप देख पा रहे हो दोस्तों। तो इस प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें। जैसे कि आपने या किसी ने अभी प्ले स्टोर पे से नया वर्जन आया है फेसबुक का, मतलब वहाँ से अपडेट किया है, तो इस प्रकार से प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि फेसबुक लाइट है या फेसबुक हो, यहाँ से अपडेट किया हो दोस्तों, तो इसके प्रकार से भी प्रॉब्लम आ जाती है। तो इस प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने फेसबुक पे लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद में ऐप इन्फो पे जाके, यहाँ पर जाने के बाद में यहाँ पर डाटा यूज में जाके क्लियर कैच कर लेते हैं, क्लियर डाटा कर लेते हैं। इतना करने के बाद में दोस्तों यहाँ से बैक होते हैं। जिससे आप यहाँ से बैक हो जाते हो, फिर दोस्तों आपको यहाँ से पावर स्टॉप कर लेना है। पावर स्टॉप करने के बाद में आपको ट्राई अगेन करना है। एक बार फेसबुक में एप्लीकेशन में जाके यहाँ पर जाते हैं तो ये रिमोट हो चुकी है, ये वापस मतलब पुरानी आईडी में जाके यहाँ से कंटिन्यू करके आप एक बार ट्राई अगेन करना है, अलाउ करके। यहाँ से मैंने कर दिया है। अब देखो, आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पर ये आवाज़ आना शुरू हो चुकी है, ये आवाज़ आना शुरू हो गई। अगर फिर भी आपको आवाज़ नहीं आती, प्रॉब्लम आती है दोस्तों, तो आपको यहाँ से करना क्या है, सबसे पहले जाना है अपनी फेसबुक एप्लीकेशन पे, लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद ऐप इन्फो पे जाके यहाँ से इसको अनइंस्टॉल करके आपको एक बार प्ले स्टोर पर जाके ओल्ड स्टोरेज यानी पुरानी वाली फेसबुक को डाउनलोड कर लेना है, या फिर क्रोम ब्राउज़र पर जाके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों आप। और यहाँ पर कंटिन्यू टू रिपोर्ट आपको अगर ऐसा प्रॉब्लम ठीक करनी हो, जैसे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रिपोर्ट करोगे आप लोग सभी, तो इस पर क्या होता है, ऐसे भी जल्दी से जल्द आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी। तो रिपोर्ट कैसे करेंगे आप फेसबुक पे, तो चलिए दोस्तों फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। ओपन करने में दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर जाना है सेटिंग में, मोबाइल की सेटिंग में जाते हैं। जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रिपोर्ट एंड प्रॉब्लम पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के दोस्तों हमें ओके करते हैं। जिसे आप इस पर करते हैं वहाँ पे एक बार और नीचे को स्क्रॉल डाउन करते हैं। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली और दोस्तों आपको यहाँ पर रिपोर्ट एंड प्रॉब्लम पर क्लिक करके नीचे को स्क्रॉल डाउन करके कंटिन्यू एंड रिपोर्ट प्रॉब्लम इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इस प्रकार का आ जाएगा ऑप्शन। फिर आने के बाद में इंक्लूड करके आप जिससे भी रिलेटेड आपको प्रॉब्लम आ रही है, साउंड प्रॉब्लम, तो आपको यहाँ पर साउंड देख के यहाँ पर एक बार कर देना है क्लिक उस पर। तो दोस्तों आपको उसका एक तो स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेके आपको यहाँ पर उससे रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि यहाँ पर स्टोरी में आ रही है, हमारी स्टोरी पर क्लिक करके यहाँ पर इसको पोस्ट को अपलोड कर देना है जो स्क्रीनशॉट लिया है आपने, और यहाँ पर लिखना है फेसबुक समथिंग साउंड प्रॉब्लम, ये सेंड कर देना है दोस्तों आपको। तो फिक्स दिस प्रॉब्लम फेसबुक म्यूजिक साउंड नॉट वर्किंग, स्टोरी साउंड प्रॉब्लम, वॉइस साउंड प्रॉब्लम, इस प्रकार की प्रॉब्लम यहाँ पर एक फ़ोटो लिख के सेंड कर देना है। आपकी प्रॉब्लम जल्द से जल्द ठीक कर दी जाएगी। और दोस्तों इसको सेंड कर देते हैं। सेंड करने के बाद दोस्तों फिनिशिंग बट सपोर्ट रिपोर्ट ये हो चुकी है दोस्तों। थैंक यू फेसबुक हेल्प रिमूव। तो ये प्रॉब्लम आपको जल्द से जल्द ठीक कर दी जाएगी दोस्तों। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो समाप्त होती है।